दोस्तों ये है सेंसर यूरिनल, जो कि अपने आप पानी से चलता है। सेंसर यूरिनल फिटिंग इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं हम आपको दिखाएंगे आज। इस तरह से मार्किंग किया, उसके बाद ये जो दो हुक हैं इनको मार्किंग करके लगाया, उसके बाद फिर इसको टांगते हैं दोस्तों। फिर उसके बाद इसके अंदर ये बैटरी लगता है, दिखाते हैं। इसमें बैटरी लगता है जिससे सेंसर चलता है। तो दोस्तों इस तरह से हमारा सेंसर हिंडवेयर कंपनी का इंस्टॉल हो गया है और ये वर्किंग में है, आप देख सकते हैं।